डायनासोर खेत में बहुत सारे तरबूज लगाता है और फिर उन्हें बहुत सारा पानी देता है। कुछ दिनों में तरबूज पक जाते हैं और डायनासोर उन्हें टोकरी में भर के बाजार में बेचने जाता है। सारे तरबूज फटाक से बिक जाते थे और हरा डायनासोर काफी पैसा कमाता है। लेकिन एक दिन बहुत सारे कुत्ते तरबूज के खेत में घुस आते हैं और सारे पेड़ों को तबाह कर देते हैं। डायनासोर कुत्तों के डर से झोपड़ी में छिपकर ये सब देख रहा था और रो रहा था। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया आपने?